अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू Toyzone.pk। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट के साथ आपके लिए ये वीडियो बना रहे हैं। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये 50 पीसेस का बहुत ही खूबसूरत किस्म का वुडन ब्लॉक्स हैं। और होता क्या है 36 प्लस मंथ्स की एज के बच्चों के लिए ये हाईली सूटेबल है। बड़ा खूबसूरत सा बॉक्स आता है इसके साथ, और साथ उसको कैरी केस भी है, और साथ इसमें शेप सॉर्टर भी इसकी जो लिड है उसमें दिया गया हुआ है, जो कि बच्चों को हेल्प करता है उसकी शेप की आइडेंटिफिकेशंस के लिए। और बड़ी खूबसूरत तरीके से आप बेसिकली ये आर्ट बना सकते हैं, कुछ हाउसेस क्रिएट कर सकते हैं और मुख्तलिफ किस्म की आइटम्स को इससे क्रिएट कर सकते हैं। बड़े खूबसूरत मटेरियल की वुडन ब्लॉक्स हैं और क्वालिटी बड़ी बेहतरीन है। सो ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट क्लिक ऑन द लिंक गिवन अबव or below this video and check out these amazing wooden blocks. Thank you so much for watching.